Xiaomi ने इस बार ऐसा फोन निकाला जो डीएसएलआर को भी शर्मिंदा कर देगा। Xiaomi 15 अल्ट्रा ये एक ऐसा फोन है जो सब कुछ बदल कर रख देगा। इस फोन में 4.3x ऑप्टिकल जूम, 200 मेगापिक्सल का सेंसर, डीएसएलआर जैसा कैमरा ग्रिप। भाई ये फोन है या प्रोफेशनल कैमरा? एंड इसी के साथ स्नैपड्रैगन 8 इलीट का चिपसेट, 16 GB तक का रैम, एआई पावर्ड फीचर्स मतलब स्पीड का बाप। और इस फोन में 6000 mAh की बैटरी मिल जाती है और 90 वाट का फास्ट चार्जिंग, लेकिन बॉक्स में चार्जर नहीं मिलता। 4K 120 fps तक स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और सुपर शार्प वीडियोस, लेकिन सेल्फी कैमरा थोड़ा निराश कर सकता है। तो क्या Xiaomi 15 अल्ट्रा सच में डीएसएलआर का बाप है या फिर दिखावा है? कमेंट में जरूर बताएं। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए इस चैनल को फॉलो कर लो एंड सब्सक्राइब कर लेना।